बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं दीवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दीवान मेडिसन। आज हम बात करेंगे एरिनेक्स सिरप की। एरिनेक्स सिरप के डोज और उसका इस्तेमाल। एरिनेक्स सिरप एक आइबुप्रोफेन सेड्यूफेड्राइन सिरप है जो नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और खांसी में दिया जाता है। एरिनेक्स सिरप खांसी में बहुत ही अच्छा सिरप है। एरिनेक्स सिरप नज़ले ज़ुकाम के लिए भी दिया जाता है। एरिनेक्स सिरप फ्लू, बुखार हो, गले में दर्द हो, पाँव में दर्द हो, सर में दर्द हो, उसके लिए भी बहुत ही अच्छा सिरप है। एरिनेक्स सिरप एक मल्टीनेशनल कंपनी एबट कंपनी का है जो बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट बनाती है। एरिनेक्स सिरप में 100 mg ब्रोफिन सिरप है और 15 mg सेड्यूफेड्राइन सिरप है। ये दोनों फार्मूले इसके अंदर है। ये कफ़ के लिए भी बहुत ही अच्छा सिरप है। खांसी हो, छोटे बच्चों के लिए, नज़ला, ज़ुकाम, सर में दर्द हो, उसके लिए भी बहुत ही अच्छा सिरप है। एरिनेक्स सिरप पाइनएप्पल और बनाना फ्लेवर में आता है। ये एक 120 ml में अवेलेबल है। इसकी इस वक्त प्राइस है 89 रुपये। एरिनेक्स सिरप बहुत ही अच्छा सिरप है जो नज़ला, ज़ुकाम, बुखार के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। नज़ले को रोकता है, ज़ुकाम, बुखार और फ्लू को से भी आराम के लिए है। इसका डोज है, अगर आपकी उम्र 6 से 7 साल है तो आप इसका 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच शाम इस्तेमाल करें। अगर आपकी उम्र 6-7 साल से ऊपर है तो इसके 2 चम्मच सुबह, 2-4 चम्मच शाम इस्तेमाल करें। एरिनेक्स सिरप नज़ला, ज़ुकाम, बुखार की वजह से सर में दर्द, पाँव में दर्द, जिस्म में दर्द, उसके लिए भी बहुत ही अच्छा सिरप है। इंशाल्लाह एक बार इस्तेमाल करें, आपको फ़ायदा देगा इंशाल्लाह। और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेडिसिन से रिलेटेड सारी वीडियो आप तक पहुंच सके।